अब दे। अस्सलाम वालेकुम, मैं कार्डोज डेकोरेशन सेंटर से ज़ीशान अली आपसे मुखातिब हूँ एक और नए प्रोडक्ट के साथ। तो फ्रेंड्स, आज का प्रोडक्ट हमारे पास बेल्टा का एग्जॉस्ट सिस्टम है जो कि स्पेशली 1 to 5 के लिए। इसको कुछ लोग मशीन गन भी कहते हैं। तो काफ़ी सारे दोस्तों की डिमांड पर ये वीडियो बनाई जा रही है कि इसका साउंड टेस्ट कराया जाए और इसकी जो मशीन गन है इसको कैसे राउंड करती है इसको भी दिखाया जाए। तो फ्रेंड्स, बहुत ज़बरदस्त किस्म का मल्टी कलर में एग्जॉस्ट सिस्टम है। अगर आपको ये पसंद आता है तो आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट करके। तो फ्रेंड्स, काफ़ी सारे दोस्तों की डिमांड पर हम इसे बाइक में फिट करते हैं और आपको इसका साउंड टेस्ट कराते हैं। तो मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अब दे।